आज हम बना रहे हैं चीज़ पराठा, जो कि बहुत ही इजी बन जाता है और बच्चों को लंच बॉक्स में देने के लिए बहुत ही ज़्यादा बेस्ट ऑप्शन है। बच्चे बहुत ज़्यादा शौक से खाएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने मैदे में नमक डालकर इसमें दूध के साथ उसकी एक सलरी रेडी कर ली है। अब वही सलरी हम पैन में डालकर उसकी छोटी सी रोटी बना लेंगे। अब उसके ऊपर हम अंडा लगाएंगे। अंडा लगाकर उसको थोड़ी देर पका लेंगे। अंडा पक जाएगा, अब उसके ऊपर हम चीज़ डाल देंगे। चीज़ को भी थोड़ी देर पकाएंगे। चीज़ पक जाएगी तो आप तब तक आप मुझे कमेंट करें कि आप मेरी वीडियो किस शहर से देख रहे हैं। कोई भी अच्छा सा आप मुझे कमेंट करें 3-4 लफ्ज़ों में। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है, आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें। मेरी वीडियो को फुल वॉच किया करें ताकि मेरी वीडियो की रीच बढ़े, उस पर व्यूज़ आएँ। और प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक शेयर लाजमी किया करें और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब तो लाजमी करें। शुक्रिया।